आखिर बाइक या फिर स्कूटी को चलाने के बाद उसमें से टक टक की आवाज़ क्यों आती है? असल में जब भी हम स्कूटी या बाइक को स्टार्ट करते हैं तब उसके इंजन में से ऊर्जा पैदा होती है जिसके बदौलत बाइक या फिर स्कूटी चलती है। लेकिन जब हम इन्हें रोक देते हैं तब इंजन को समझ नहीं आता कि बची हुई ऊर्जा का करना क्या है और वह इस ऊर्जा को हीट के रूप में बाहर निकालना शुरू कर देती है, जिसके कारण हमें टक टक की आवाज़ सुनाई देती है और इसे ही हम टेक्निकल भाषा में नॉकिंग कहते हैं। अब जाते जाते आपसे एक सवाल, क्या आप ये बता सकते हैं कि ज़्यादातर कार्टून कैरेक्टर के हाथों में 4 उंगलियां ही क्यों होती है? इसका जवाब मिलेगा आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में।